5 जून पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में पेड़ लगाने के लिए टेम्पो भर से पेड़ ला लिया हूँ। चलो बे पेड़ उतारो पूरे। भाव कुछ मतलब नहीं है पेड़ लगा के। कुछ मतलब नहीं है? अबे साले पूरी दुनिया तो पर्यावरण प्रदूषण करने में लगी हुई है। एक पेड़ ही तो है जो पर्यावरण को शुद्ध बनाए रख रहे हैं और तू बोलता है कुछ मतलब नहीं है। मारूंगा साले ऐसी फालतू बात किया तो। चलो बे ये पेड़ उतारो पूरे कैरेट में। उतारो उतारो उतारो, जल्दी जाना है, खेत भी जाना है, पूरे पेड़ लगाना पड़ेगा अपने को। चलो उठाओ, उठा कैरेट उठाओ, चलो खेत चलो। अभी साला धूप भी हो रही है और पूरे पेड़ लगाना भी अपने को।